वेलकम बैक न्यू वीडियो भाई लोग। तो मैं आ चुका है एक और नई वीडियो के साथ में। तो नई वीडियो ये होने वाली है कि भाई बहुत लोगों का कमेंट आ रहा है कि भाई मेरी वीडियो में आवाज़ सही से रिकॉर्ड नहीं हो रही है, आवाज़ चरचर की आवाज़ बिल्कुल आती रहती है। आयरिंग बहुत सारी आयरिंग बदल के चेक कर चुका हूँ लेकिन फिर भी आवाज़ सही से नहीं आ रही। तो भाई अगर आप आयरिंग बदल बदल के परेशान हो चुके हैं तो मैं आपको बता दूँ कि आयरिंग बदलने से कुछ भी नहीं होने वाला है। आप मुझे लगता है कि डायरेक्ट कैमरा से वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, इसीलिए अपने जो मोबाइल में कैमरा होता है आप लोग उस कैमरा से वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे हैं, इसीलिए आपका वीडियो रिकॉर्ड तो होता है, अच्छे से रिकॉर्ड होता है, बट हाँ आपकी आवाज़ चर चर की आती रहती है। आप आयरिंग बदलते जाओगे लेकिन आपकी आवाज़ सही से कभी भी रिकॉर्ड नहीं होगी जब तक कि आप अपने मोबाइल के कैमरा से वीडियोज़ को रिकॉर्ड करते रहोगे तब तक। तो भाई मैं आपको एक ऐसा कैमरा सजेस्ट करने वाला हूँ जिसमें बहुत सारा फीचर होता है, जिसमें आवाज़ क्लियर रिकॉर्ड करने का फीचर भी होता है एकदम डी नॉइज़ पे। लेकिन डी नॉइज़ का ऑप्शन होता है जब आप तो विथआउट माइक या आयरिंग के वीडियोज़ की रिकॉर्डिंग करते हैं, लेकिन उसमें और भी बहुत से एक्सटर्नल माइक, माइक्रोफोन, बहुत सारे माइक का एक्सेस होता है भाई लोग, जो आप मोबाइल में लगा करके वीडियोज़ को रिकॉर्ड करते हैं। तो मैं बताता हूँ आपको उस कैमरे के बारे में, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा भाई लोग, एक एक सेटिंग को आराम से समझिए। अगर आप भी एक भी सेटिंग को आप स्किप कर देते हैं तो आप वीडियो की सेटिंग को नहीं समझ पाएंगे और आपकी चरचर की आवाज़ आना बिल्कुल भी बंद नहीं होगी। तो भाई लोग मैं चलता हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पे और मैं आपको बताऊंगा ओपन कैमरा के बारे में आज। तो ओपन कैमरा में बहुत सारा फीचर होता है ये वाला, तो मैं आपको चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पे लेके। उससे पहले अगर आप हमारे वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि मैं इसी तरह की आपके लिए वीडियो बनाता रहता हूँ। तो चलिए मैं चलता हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो भाई लोग मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये है ओपन कैमरा, ठीक है भाई लोग। तो मैं बढ़ता हूँ वीडियो के आगे की तरफ। कैमरा को ओपन कर लेंगे, ठीक है। कैमरा को ओपन करने के बाद में आपको चले जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन पे, ठीक है भाई लोग। आपको चले जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन पे, यहाँ पे ये सेटिंग है, आपको अंदर चले जाना है। उसके बाद आपको क्या करना है, सीधे नीचे की ओर चले आना, ठीक है। यहाँ पे आपको दिखेगा वीडियो सेटिंग, यहाँ पे वीडियो सेटिंग पे क्लिक कर देंगे भाई लोग। वीडियो सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको अब मैं बताने वाला हूँ सारे फीचर जो कि ओपन कैमरा के अंदर दिए होते हैं। तो आपको सबसे फर्स्ट पे ये वाला शो कर रहा होगा वीडियो रेजुलेशन, ओके भाई लोग। तो इस पर क्लिक करते हैं, आपको ये भी बताना बहुत ज़रूरी है। तो इस पर आपको बहुत सारे HD में, विथआउट HD में, MP4, 3GP और भी कई प्रकार से वीडियो रिकॉर्डिंग करने का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ, ठीक है। तो इसमें 5.9 MP जिस प्रकार से आपका कैमरा उसी प्रकार से आपको दिखाएगा यहाँ पे। तो अगर आप फर्स्ट वाले पे यहाँ पे इस पर अगर आप रिकॉर्ड करते हैं वीडियो तो आपका वीडियो फुल HD रिकॉर्ड होगा आपके मोबाइल के कैमरा के हिसाब से, ठीक है। अब मैं चलता हूँ आगे की तरफ। बाकी यहाँ पे नीचे भी दिए हुए हैं भाई लोग, बहुत सारे ऑप्शन है। तो यहाँ पे बिल्कुल भी किसी को नहीं छेड़ना है, आपको सीधा ऊपर वाले पे क्लिक कर देना। आपकी डाटा ज़्यादा जाएगी, अगर आपके पास मोबाइल में स्टोरेज कम है तो आप दूसरा भी ऑप्शन सेलेक्ट कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो मैं चलता हूँ नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग मैक्सिमम ड्यूरेशन ऑफ वीडियो, इसको ऐसे ही पड़ा रहने देना, कुछ भी नहीं करना है। उसके नीचे आने के बाद आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पे रिस्टार्ट वीडियो आफ्टर मैक्स ड्यूरेशन, इसको भी कुछ भी नहीं करना है। उसके नीचे यहाँ पे आपको दिखा है मैक्सिमम फाइल साइज ऑफ वीडियो, इसको भी आपको बिल्कुल ही छोड़ देना है, इसी प्रकार से कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे देखने को मिल जाएगा रिस्टार्ट मैक्सिमम फाइल साइज, तो आप इसे सही का निशान लगा सकते हैं जैसे मैंने ऑन करके रखा। इससे भाई लोग ये होगा कि आप जब वीडियो आप अपने हिसाब से बना सकते हैं 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, उसके बाद आप वीडियो को रीस्टार्ट कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आता है ऑडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन, ये तो ऑडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन, इसको भी आपको ऑन करके रखना है, ठीक है भाई लोग। उसके बाद आता है ऑडियो सोर्स, आप लोग इस पर क्लिक करके बताता हूँ मैं। तो यही है आपका मेन पॉइंट। तो मेरा मतलब कि ये आपका जो ऑडियो सोर्स, तो ये वीडियो का सबसे मेन पार्ट है भाई लोग, आपको बहुत ही बारीकी से समझ लेना। यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा कि कैम कोडर है, उसके बाद एक्सटर्नल माइक प्रेजेंट इफ प्रेजेंट, उसके बाद डिफ़ॉल्ट ऑडियो सोर्स, ऑप्टिमाइज्ड वॉइस कॉल्स,
ऑप्टिमाइज्ड वॉइस रेजोनेशंस और अनक्रोसेड। तो इसमें अगर आप लीड लगा करके आयरिंग लगा करके वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ वन एंड ओनली एक्सटर्नल माइक पे ही क्लिक करके रखना है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने क्लिक करके रखा हुआ है। तो आपका यही है मेन पार्ट। अगर आप मोबाइल से रिकॉर्डिंग करते हैं, आयरिंग लगा के रिकॉर्डिंग करते हैं तो आपको एक्सटर्नल माइक पे क्लिक करके ही रखना है, ठीक है भाई लोग। तो आगे कुछ और सेटिंग्स हैं जिनके बारे में मैं आपको बता दूं। फिलहाल यही था मेन पॉइंट। अगर आपकी आवाज़ चरचर की आयरिंग रिकॉर्डिंग कर रही है, ठीक है, तो अगर आप एक्सटर्नल माइक पे क्लिक करके वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं तो आपकी आवाज़ बिल्कुल भी चरचर की आवाज़ रिकॉर्ड नहीं होगी, ठीक है। एकदम क्लियर आवाज़ रिकॉर्ड होगी अगर आप ओपन कैमरा से रिकॉर्डिंग करते हैं। और बाकी भी जितने ऑप्शन हैं भाई लोग, यहाँ पे वीडियो विब्रेट अप्रोच, किसी भी ऑप्शन को नहीं छेड़ना है। यहाँ पे जितना भी ऑप्शन दिख रहा है किसी भी ऑप्शन को नहीं छेड़ना है, सब कुछ वैसे। ये फ्लैश वाइल रिकॉर्डिंग वीडियो, इसको भी आप ऐसे ही पड़ा रहने दें, ठीक है। आप फ्लैश ऑन कर सकते हैं वैसे भी। यहाँ से अगर आप फ्लैश ऑन करते हैं तो टिप टिप किया। तो यहाँ तक भाई लोग समझ में आ गया। अब मैं चलता हूँ आगे की तरफ, कुछ और बता देता हूँ आपको। यहाँ पे आपको जितने भी ऑप्शन दिख रहे हैं इसमें से किसी को भी टच नहीं करना है। जैसे अभी मैं आपको बाहर जाके बता दूँगी ये मिलता कहाँ पे ऑप्शन है। आपको यहाँ पे एक दिख रहा होगा कैमरा प्रीव्यू का ऑप्शन। यहाँ पे कैमरा प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा प्रीव्यू साइज, घोस्ट इमेज कैपेसिटी। किसी भी चीज़ को टच नहीं करना है। यहाँ पे इन किसी भी चीज़ को टच नहीं करना है। फोकस असिस्ट पे आप क्लिक करके देख लीजिए क्या बोलता है यहाँ पे। इसको भी ऑफ ही रखिए, ओके, इसे ऑफ रखना है। फिर आपको यहाँ पे नीचे शो हो रहा होगा शो जूम, इस पर आप टिक कर लीजिएगा क्योंकि इससे आपका जूमिंग का जो लेवल होता है कम ज़्यादा आराम से, जैसे आप DSLR में जूमिंग होता है उस प्रकार से अगर आप जूमिंग करना चाहते हैं तो इसे क्लिक करके रखिए, ठीक है भाई लोग। फिर शो एंगल का मतलब तो आप लोग जानते होंगे, जो लाइन वगैरह होती है एंगल जहाँ से शैडो दिखाता रहता है, ठीक है। आप नीचे लिखा है शो एंगल लाइन, इसको भी छोड़ देना है। शो पिच लाइन, इसको भी टच नहीं करना है। एंगल एल्टीट्यूड हाईलाइट कलर्स, इसको भी टच नहीं करना है। फिलहाल यहाँ पे जितना भी ऑप्शन दिख रहा है कुछ भी टच नहीं करना है भाई लोग। शो बैटरी पे आप लोग क्लिक करके रख सकते हैं। यहाँ पे देखिए शो बैटरी पे क्लिक करके रख सकते हैं। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देखिए शो टाइम पे क्लिक करके रख सकते हैं। शो कैमरा आईडी पे क्लिक करके रख सकते हैं। शो फ्री मेमोरी पे क्लिक करके रख सकते हैं। आपका मेमोरी जितना भी खाली होगा यहाँ से आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है भाई लोग। फिर उसके बाद शो ईओस, यहाँ पे देखिए शो ईओस, डिस्प्ले द करंट ईओस लेवल रिक्वायर कैमरा टू API। आप लोगों को हो सकता है आप लोग जानते हो ये कि रेजुलेशंस होता है जिसमें आपकी वीडियो की क्वालिटी वगैरह बताता रहता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे शो हाई को प्रोग्राम, ये जितना भी ऑप्शन दिख रहा है भाई लोग इसको टच ही नहीं करना है बिल्कुल भी। ये जितना भी ऑप्शन यहाँ से लेके यहाँ तक है कुछ भी टच नहीं करना है, ठीक है। कुछ भी नहीं टच करना है, कुछ भी नहीं। आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑडियो लेवल मीटर। यहाँ पे ऑडियो लेवल मीटर ये भी एक मेन काम करता है भाई लोग। मैं आपको बता देता हूँ कैमरा पे कैसे काम करता है ऑडियो लेवल मीटर। ऑडियो लेवल मीटर का काम होता है भाई लोग, मैं दिखाता हूँ आप लोगों को क्या होता है काम। बाकी ये देख लीजिए शो थंबनेल एनिमेशन, इसको भी आप टिक करके रख सकते हैं। यहाँ पे शो थंबनेल एनिमेशन, इसको भी आप क्लिक करके रख सकते हैं। शो बॉर्डर व्हेन टैगिंग फोटो, इसको भी, ठीक है। रोटेट प्रीव्यू आप करके रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग डोंट रोटेट 180 डिग्री, ठीक है। तो आप डोंट रोटेट पे ही क्लिक करके रखिए, ज़्यादा सही रहेगा आप लोगों के लिए। मैं आपको दिखाता हूँ कि आप वो शो लेवल मीटर यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। मैं बैक कैमरा ओपन करता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक लेवल इस प्रकार से शो हो रहा होगा। जैसे मैं वीडियो को रिकॉर्डिंग करना, अभी मेरे में रिकॉर्डिंग ऑन नहीं होगा भाई लोग, ठीक है, नहीं तो मैं बताता। वो मीटर होता है जब आपकी आवाज़ वीडियो में आ रही होती है तो मीटर चलता रहता है, नहीं आती है तो नहीं चलता है। तो भाई लोग आप लोग इससे सब कुछ सीख चुके होंगे भाई लोग। अगर आपको मेरी नॉलेजफुल वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और भी जो वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं आपके दोस्त, उन तक ये वीडियो शेयर कर दीजिए कि अगर उनके भी आवाज़ रिकॉर्डिंग चरचर की आती है तो, ठीक है भाई लोग। तो मैं नेक्स्ट वीडियो के साथ 2 दिनों के बाद आऊँगा। अगर आप इस पर कमेंट करते हैं तो कुछ, अगर आपको लगता है कि हाँ सही हुआ है तो।